का रूल है आजकल, ध्यान रखना, ये आजकल सरकारी नौकरी में भी लागू कर दिया गया है। अगर आप नहीं कर पाओगे तो आपको बाहर का रास्ता बहुत जल्दी दिखाया जाएगा। मतलब एंट्री करने में तुम्हें मान लो 4 साल तुमने प्रैक्टिस करके तुमने बड़े मुश्किल से एक जगह बनाई और 4 महीने में बाहर हो गए क्योंकि आप आउट ऑफ फॉर्म थे। तो ध्यान रखिएगा, एंट्री करना मुश्किल है, एग्जिट करना बहुत आसान है। इस कारण से ध्यान रखिएगा कि अपने टैलेंट को मैनेज करते हुए चलना है। कुछ भी ऐसे गड़बड़ ना करें कि आपका टैलेंट डाउन हो, और टैलेंट डाउन होने पर आपकी जगह कंपनी दूसरे को अगर देखने लगे यानी आपकी कहानी खत्म हो गई है और फिर एक दिन कंपनी आपको धीरे से टाटा बाय बाय भी कर देती है। कोविड में भी नौकरियां उनकी ज़्यादा गई जो टैलेंट अपना दिखाना कम करते जा रहे थे। तो टैलेंट मैनेजमेंट अपना एकदम परफेक्ट रखिएगा। तो आज कॉर्पोरेट वर्ल्ड सेकंड का हम लोग ने यहाँ पे ओवर किया।